Yes, good afternoon, everyone. Today we are going to start our next chapter of GK, that is the chapter 21. So this chapter is related to the amazing worlds of bird. Birds के बारे में हम जो वर्ड के कुछ amazing birds हैं उनके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे. Through the ages, man has lifted his eye to the open sky with the amazement to look at the flying creature. The birds are probably the most easily recognized of all animals. ठीक है, तो हम जो है जब हम स्काई में देखते हैं तो हमें बहुत सारे क्रिएचर्स फ्लाइंग क्रिएचर्स नजर आते हैं जो कि इजीली रिकॉग्नाइजेबल हैं कि जो फ्लाइंग क्रिएचर्स है वो क्या है, जो आसमान में उड़ रहे हैं दोज आर बर्ड्स, यानी कि बर्ड्स को वी कैन इजीली रिकॉग्नाइज. सो कैन यू आइडेंटिफाई द फॉलोइंग बर्ड्स. अब इसमें कुछ हमें बर्ड्स के बारे में बताया है, कुछ चीजें दी गई है, तो उसमें हमें वी हैव टू रिकॉग्नाइज या आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी जो बर्ड्स है उनका क्या नेम है. सो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दी गई हैं पर्टिकुलर हर एक बर्ड्स की. So first one is the large water bird with a pouch below its beak to store food. यानी कि ये जो बर्ड है, ठीक है, इसके पाउच है, ठीक है, पाउच है इसके यहाँ पे बीक के नीचे, चोंच के नीचे, जहाँ पे व्हाट दे कैन डू, दे कैन स्टोर द फूड. सो ये कौन सा बर्ड है? दैट इज द पेलिकन. पेलिकन इज द बर्ड जो है जिनका जो बीक के नीचे है पाउच है, जो फूड को स्टोर कर सकते हैं. Now next is, it is a large wading bird that hunts for a fish in a shallow lakes and rivers. ये जो bird है वो hunt करती है birds जो है lakes के अंदर fishes का, ठीक है. So while hunting करते टाइम वो क्या करती है, एक stands on one leg, as you can see in this picture कि वो एक ही पैर पे खड़ी है और एक जो है उनका पैर ऊपर है, and ये pretend कर रही है sleep का, यानी कि सोने का pretend कर रही है कि वो सो रही है स्लीपिंग पोजीशन में, ठीक है. तो ये बर्ड कौन सा है? हेरॉन. ठीक है, ये सब प्रिटेंड क्यों करती है? सो दैट दे कैन इजीली कैच द फिशेस, या वो इजीली जो है फिशेस को हंट कर सके. सो द बर्ड नेम इज हेरॉन, ठीक है. नाउ नेक्स्ट इज, इट इज द बिगेस्ट ऑफ ऑल द सी बर्ड्स. ये सबसे बड़ी बर्ड्स है सी बर्ड से. हैविंग अ विंग स्पैन, इनका जो विंग है यानी कि जो अपने पंख फैला सकती है, दैट इज 3.7 मीटर अक्रॉस, ठीक है. सो इस बर्ड का क्या नाम है? एल्बेट्रॉस, ठीक है. इस बर्ड का नाम है एल्बेट्रॉस. नेक्स्ट, इट इज अ माइग्रेटरी बर्ड दैट कीप इट्स माउथ ओपन. माइग्रेटरी मींस वो यहाँ से माउथ घूमती रहती है, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह पे, ठीक है. और इसका जो मुंह है वो ओपन रहता है व्हाइल फ्लाइंग, ठीक है. इनका मुंह ओपन रहता है फ्लाइंग के टाइम टू कैच इंसेक्ट्स. इंसेक्ट्स को कैच करती हैं. इट टेक शॉर्ट नैप ड्यूरिंग इट्स फ्लाइट. और जब वो उड़ते उड़ते क्या है, एक छोटी सी शॉर्ट नैप भी ले लेती है, बीच में सो जाती है, बिकॉज ये माइग्रेटरी बर्ड है तो ये एक जगह से दूसरी जगह जो है कंटिन्यूसली उड़ती रहती है, ठीक है. सो द नेम ऑफ दिस बर्ड इज फ्रिगेट बर्ड, ठीक है. सो इस बर्ड का क्या नाम है? फ्रिगेट बर्ड. Now next is, the bird flies over the sea and hardly lands on the water. ये जो bird है वो sea के ऊपर जो है fly करती रहती है and hardly जो है water पे land करती है, उतरती है, रुकती है. It chases other birds and forces them to drop their food. ये दूसरे birds को जो है chase करती है, उनके पीछे जाती है और उनको force करती है कि वो अपना जो खाना है वहीं पे drop कर दें, छोड़ दें. So that bird name is swift, ठीक है. Next is, the bird builds a wall across the opening its nest and then seal itself in it and bring up its chick here. ठीक है, ये जो bird है ये अपना nest वगैरह build करती है wall के ऊपर, ठीक है, और फिर उसको seal भी कर देती है. तो ये जो bird है वो कौन सी bird है? Red billed hornbill, ठीक है. So इस bird का नाम है Red billed hornbill. Next is, it is one of the tiniest bird in existence. बहुत छोटी bird है, ठीक है, जिसका weight है 35 grams, ठीक है. सबसे tiniest bird है जिसका weight कितना है? लेस देन 35 ग्राम से भी कम है. उस bird का क्या नाम है? Island rail, ओके. क्या नेम है? Island rail. Next is, it is a large ground bird with a long tail. अब ये जो bird है ये ग्राउंड बर्ड है, ग्राउंड पे रहती है, ठीक है. इसकी क्या है? लॉन्ग टेल है. दिस बर्ड इज किल्ड फॉर स्पोर्ट एंड फूड, ठीक है. इस बर्ड को जो है फूड के लिए भी मारा जाता है. सो इस बर्ड का नेम है फीजेंट. सो द नेम ऑफ द बर्ड इज फीजेंट, ठीक है.
Yes, so now our next chapter is chapter 22, that is from the Antarctica. अंटार्कटिका में भी हमें जो है बहुत सारे एनिमल्स एंड प्लांट्स देखने को मिलते हैं, जिसके बारे में हम स्टडी करेंगे कि what type of plants and animals we can see on the region of Antarctica and on the continent of the Antarctica. So Antarctica is the southernmost continent. हमें पता है कि अंटार्कटिका है जो है वो साउथ साइड में आता है, ठीक है। सो ये जो एरिया है अंटार्कटिका का जो एरिया है या ये जो कॉन्टिनेंट है, ये मोस्टली जो है जो है आइस एंड स्नो से कवर रहता है, ठीक है। इसमें क्या है, बहुत सारे यूनिक अलग अलग तरह के फ्लोरास एंड फौना यानी कि हमें प्लांट्स वाइल्ड लाइफ देखने को मिलता है, ठीक है। सो ये वो फ्लोरास एंड फौना है जिन्होंने अंटार्कटिका की जो है कंडीशन को एक्सेप्ट किया है, मतलब वो उस कंडीशन में जो है ग्रो होते हैं, उस कंडीशन में रहते हैं, ठीक है। So there are only two species of flowering plants on Antarctica. दो चीजें हैं, दो स्पीसीज हमें फ्लावरिंग प्लांट्स की जो है अंटार्कटिका में देखने को मिले हैं, दो तरह की प्लांट्स हमें देखने को मिले हैं। So the first one is this hair grass जो हमें देखने को मिला है एंड दी पर्ल, ठीक है। ये फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जो हमें अंटार्कटिका में देखने को मिले हैं। सो और भी अंटार्कटिका की कुछ चीजें बताइए आपको कि देयर आर 100 species of mosses, 25 species of liverworts, 3 to 400, 300 to 400 species of lichens and 200 odd species of macrofungi in Antarctica. तो ये कुछ स्पीसीज हैं, कुछ हमें चीजें देखने को मिली है, ठीक है। तो अंटार्कटिका बिकॉज सबसे जो है कूलर रीजन है, तो यहाँ पे जो है परमानेंट ह्यूमन हैबिटेशन नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, आपको बहुत सारे फ्लोरास एंड फौनास देखने को मिलेंगे, ज्यादा भी नहीं बट लिमिटेड, और जो है पर्टिकुलर अंटार्कटिका में सर्वाइव कर सकते हैं। सो पेंगुइन आर द मोस्ट वेल नोन ऑफ द अंटार्कटिका बर्ड्स। जो पेंगुइन्स हैं उनको आप लोगों ने सुना होगा कि वो अंटार्कटिका में जो है पोलर रीजन पे जो है सर्वाइव करती है, रहती है, ठीक है। सो उनको अंटार्कटिका बर्ड्स भी बोला जाता है। तो आप देख सकते हैं एम्परर पेंगुइन है, किंग पेंगुइन है, अडेनियन पेंगुइन है। तो बहुत सारे टाइप के पेंगुइन्स भी हैं यहाँ पे पाए जाते हैं। वेल्स भी है, कॉमनली फाउंड होती है यहाँ पे, बहुत सारे वेल्स भी देखने को मिलती है। वेल्स के नाम बताए, ब्लू वेल, स्पॉन वेल, मिंके वेल, फिन वेल, किलर वेल, तो बहुत सारी वेल्स भी देखने को मिलती है हमें अंटार्कटिका के साइड में। नेक्स्ट इज द अमंग 300 स्पीसीज ऑफ सीड्स। और यहाँ पे बिकॉज अंटार्कटिका इज द कूलर रीजन, तो यहाँ पे जो भी एनिमल्स रहते हैं उन सबका जो है सबके थिक फर्स जो है उससे बॉडी कवर होती है, या वो ऐसे होते हैं कि वो यहाँ का जो क्लाइमेट है वो एडेप्ट कर सकते हैं। तो वैसे ही जो है 35 स्पीसीज ऑफ 35 तरह की जो है ये सील्स हमें देखने को मिलती है और ओवर द वर्ल्ड, जिसमें से क्या है 6 स्पीसीज डोमिनेटली प्रेजेंट इन अंटार्कटिका, 35 स्पीसीज ऑफ सील यानी 35 तरह की जो सील्स हमें ऑल ओवर द वर्ल्ड देखने को मिलती है, उसमें से कुछ 6 तरह की जो स्पीसीज हैं, जो 6 तरह की जो सील्स हैं वो कहाँ पे पाई जाती हैं, अंटार्कटिका में। आप देख सकते हैं इस पिक्चर में नीचे जो दी गई है कि कौन कौन से जो है सील्स हैं, अंटार्कटिक फर सील, क्रेबिएटर सील, लेपर्ड सील, क्रॉस सील, वेडल सील एंड साउथर्न एलिफेंट सील। ओके, सो ये कुछ फन फैक्ट्स थे अंटार्कटिका से रिलेटेड। यहाँ पे परमानेंट ह्यूमन हैबिटेशन नहीं है, ठीक है। यहाँ पे जो है हमारे बहुत सारे रिसर्च स्टेशन जरूर बने हुए हैं जहाँ पे रिसर्चेस वगैरह चलती रहती है, ठीक है। और यहाँ पे हमें फ्लोरा एंड फौना भी देखने को मिलता है, मतलब ज्यादा वास्ट, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम लेवल पे नहीं, थोड़े बहुत हमें यहाँ पे टू तरह कुछ स्पीसीज मिलते हैं फ्लोरा एंड फौना के। So this is all about the Antarctica facts. Now next is the medicinal leaves. कि कुछ लीव्स हैं, कुछ प्लांट्स हैं, कुछ ट्रीज हैं जो हमें बहुत सी डिजीज को सही करने में भी काम आते हैं। फॉर एग्जांपल फर्स्ट इज दी, ये जो लीव्स हैं दैट इज हेल्पफुल इन द ट्रीटमेंट ऑफ ब्रोंकाइटिस, कार्डियल डिसऑर्डर एंड अस्थमा के लिए भी जो है हमें हेल्पफुल है। यानी कि ये लीव्स को यूज करने के लिए हम ये लीव्स का जो है ट्रीटमेंट कर सकते हैं, वेरियस डिजीज को क्योर करने के लिए, कम करने के लिए, खत्म। तो द आंसर इज ड्रमस्टिक, ठीक है। ये जो लीव्स हैं ये हमें ब्रोंकाइटिस, कार्डियक डिसऑर्डर, अस्थमा में डिजीज को क्योर करती हैं। सो दैट इज द ड्रमस्टिक। नाउ इट लीव्स आर यूज्फुल इन द ट्रीटमेंट ऑफ कॉमन कोल्ड यूज आती है, दैट इज द सिनेमन। नेक्स्ट, इट लीव्स आर यूज्फुल इन द ट्रीटमेंट ऑफ टूथेक। ये जो इसकी जो लीव्स हैं वो
दांत के दर्द के लिए यानी कि टूथपिक के लिए काम आती है, दैट इज द कैशू. It leaves are used to cure wounds because it contains polyphenols. ठीक है, ये जो बीटल्स वगैरह हैं इनके जो लीव्स है वो वॉर्म्स वगैरह को क्योर करने के लिए, खत्म करने के लिए, कम करने के लिए यूज की जाती है. नेक्स्ट, its leaves are helpful in the treatment of night blindness. ब्लाइंडनेस है जिनको रात में देखने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है, कौन सी जो लीव्स है वो हेल्पफुल है, मैंगो की लीव्स है. नेक्स्ट, इट लीव्स आर यूजफुल इन द ट्रीटमेंट ऑफ रिंगवर्म और एक्जिमा के लिए जो ट्रीटमेंट यानी कि जो क्योर करती है, दैट इज द बाल्सम लीव्स. So next is the it leaves are useful in the treatment of rheumatic arthritis. So the answer is the sesame. Next is leaves. Its leaves are useful in the treatment of cough and diarrhea के जो treatment के लिए useful आते हैं, that is the bitter gourd. इसकी जो leaves हैं इनको अगर हम use करें तो इससे हमारा cough and diarrhea को cure कर सकते हैं, कम कर सकते हैं. Next is it leaves are useful in creating eczema. ठीक है, so the answer is eucalyptus. ठीक है, eucalyptus. Next, it leaves are useful in treating mumps. So the answer is mustard. ठीक है, so ये कुछ आपको बताया, कुछ इसमें जो हमने चैप्टर्स पढ़े हैं that is related to the animals and plants. क्या क्या plants and trees जो है हमें ट्रीटमेंट के लिए हेल्प कर सकते हैं, हमारे वेरियस डिजीज को क्योर कर सकते हैं. इससे पहले वाले चैप्टर में हमने अंटार्कटिका के कुछ फैक्ट्स पढ़े थे. तो उससे पहले जो हमने चैप्टर पढ़ा था दैट इज रिलेटिंग टू द अमेजिंग वर्ल्ड ऑफ बर्ड्स. तो अब जो हमारा रिलेटिंग जो हमारे चैप्टर्स है दैट इज रिलेटेड टू द एनिमल्स, प्लांट्स एंड ट्रीज, वो यहीं पे ही खत्म होता है. Next we will continue in our next class. Okay, till then, bye bye, take care.